सुप्रभात बच्चों। आज हम कविता चिड़िया के बच्चे सुनेंगे और उसे याद करेंगे। तो चलिए हम लोग कविता को सुनते हैं। एक चिड़िया के बच्चे चार, घर से निकले पंख पसार। पूरब से पश्चिम को जाए, उत्तर से दक्षिण को जाए। घूम घाम कर घर आ जाए, माँ को अपनी बात सुनाए। घूम गए माँ जग सारा, सबसे प्यारा देश हमारा। तो बच्चों इस कविता को अच्छे से याद करेंगे। धन्यवाद। सुप्रभात बच्चों।